उसको पानी में दोनों पाँव रखना, पानी गिराना बहुत ज़्यादा पसंद है। ढेबी डाल। सुसु करने वाला है। है भी काम।
ऐसी फीमेल है ब्लैक कलर अरे डर लग रहा है उसका, तो मैं कुछ नहीं कर सकता। ट्रेंड है जल्दी यूट्यूब पर आता है डॉग ट्रेनिंग स्कूल जोधपुर, लिखोगे ना तो अभी तुम्हारा खुद का प्रोग्राम दिख जाएगा। वो कितना का है? पता नहीं, ये किसी कितना भी हो सकता है, मुझे क्या, हम तो सिर्फ ट्रेनिंग देने से। अब इसमें क्या फर्क हुआ मैं बताता हूँ। तुम्हारे पास किसी भी दोस्त के पास अगर डॉग है तो वो तुम लोगों से ऐसा नहीं मिलता, वो ऊपर चढ़ चढ़ के तुमको उछाल उछाल के मिलेगा। इनमें से ऐसा किसी ने नहीं किया। किसी भी डॉग से कोई भी डॉग डर जाता है, लेकिन तुम डरते हुए भी इन सब से मिल लिए। ये चेंजेस है इनकी, समझ में आए? फीस कितनी है मैम? पर डे 500। डॉग हमारे पास ही रहता है। वो डॉग पर डिपेंड करता है कौन सा लाए हो, कितना समझदार है, दिमाग कितना लगाता है। मेरे पास है, मतलब मेरे भैया के पास है, मेरे भैया के पास है, वो पूरा ऊपर चढ़ जाता है, जमन से पड़े। गलत है ना, ये भी ऐसे ही है। ये आप सिर्फ नो बोलना, आपका कमांड है कि अभी गलत लगे आपको कोई भी चीज, सपोज करो आपको ही काटना है तो भी बोल दो नो, उससे काम बच जाएगा। नहीं काम नहीं आएगा, नहीं आएगा तो क्या करे बताओ। ये लाड गया है अभी, और ये अननोन को एक्सेप्ट करता ही नहीं था, अभी भी इतना नहीं कर रहा। ये देखो कहाँ हाथ लगा पाए, घर जाते तो दाद भी बढ़ता है। ये दूर कूद जाता है। ये अभी तक नया है ना, ये नया है। क्या फीमेल है? मैं बोल रहा हूँ ट्रेनिंग स्कूल है, कुछ भी हो मुझे उससे क्या, मेल है वाकई, मेल है सारे के सारे। जो डॉग्स पालते हैं उसको उसको मतलब होता होगा, हमें क्या मतलब वो फीमेल है या मेल है, हमें तो ट्रेन करने से मतलब होता है। चलो टाइगर फास्ट फास्ट कम यार। नॉबल मिलता है टाइगर काम। ये है लाड गया। आप मत लगाओ, कुछ भी मत करो भैया। मैं बुलाता हूँ, टाइगर काम। हाथ मत लगाओ, आप कुछ मत करो। काम यार।